एक ऐसी मछली जो अपनी मौत के सफर पर खुद निकल पड़ती है। लेकिन क्यों? यह कहानी आपको हैरान कर देगी। इसका नाम है अमेरिकन ईल। यह अपनी जिंदगी झीलों और नदियों में शुरू करती है, पर जब बच्चे देने का समय आता है तो ये निकल पड़ती हैं अटलांटिक ओशन के सरगासो सी की ओर, हजारों किलोमीटर दूर। इस पूरी यात्रा में ये कुछ भी नहीं खाती। लगता है जैसे ये किसी गुप्त मिशन पर हो। अंडे देने के बाद ये ईल्स मर जाती है, लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। उनके बच्चे, जिन्हें कहते हैं ग्लास सील्स, वापस लौटते हैं उन्हीं नदियों में जहां उनके माता पिता कभी रहते थे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है, इतने बड़े समंदर में ये बच्चे रास्ता कैसे ढूंढ लेते हैं? कोई नहीं जानता। फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें।